पहला शुरू मत भाई कहने लग गया था 25,000 रुपया कराया सर ये बोल तो वो भीम दे रहा हूँ भाई 48 बता। भीम तो थोड़ी हिफाजती भी सरकार हाँ ये वो 35,000 रुपया बता सर कुछ ना करो सो सांग है बैंक का को ये तो दे रखो ना भाई ये तो उस तो काम लग रहे हो यार बिजी चल रहे हो भाई ना बाबा अच्छी मोटी चाय कर रहे हो ये नौकरी लग रही नौकरी लाग ये तो नौकरी लागे मेरे दोरा है ना जो मेरे ख्याल नेवी में लग रहा है हाँ नेवी नौकरी में एयरफोर्स में नेवी में शायद ना भाई बाप समझदार हो ना बाप पर कितने सपा टोटा की शुरू में लगवा दी हैं तो लगवाई दी हैं तुम लगा ले सिर्फ बाप समझदार लगा ले कर्म किस्मत से और कोई टेम्पो सुधर जाए वो भी घनी बड़ी बात है और सबसे बड़ी बात है भाई और कोई ठोकर लगी जाए ना सुधरे वाह समय बेकार बात है वाह सबसे बड़ी बात है ना कौन है डॉक्टर फर्क तो साहब भाई टेम पे चीज का तो सारा ही फर्क है। एक टाइम तो पहला चीज मिल जाए आदमी कोई भी हो भूख खाना पहला रोटी मिल जाएगी वो उसमें क्यों भूख क्या चीज होता है उन्हीं में होगा लेकिन वो खतरनाक है उस चीज की। हाँ ना ये तो कदर कर नौकरी की भाई इसका लाग दी थी इसका लाग दी थी